चल बेटा। के बात हुई बाबू? रोक कहीं ले आया? यो ले का सरकारी आदमी का रोक का और जाट नोक का जरूरी होया करे। ठीक है चाली बे। राम का ना तेरा बाबू ले होगा। चले। जेम्स बॉन्ड का पोता है तू। काले चश्मे लगा दू तने तारी ने। चल जल्दी। वे जो 1 लाख रुपए दिए थे एडमिशन के, उनका क्या रहा? हो गया पापा, वो हो गया एडमिशन? हाँ हो गया। Then turn right. ओले हाथ ने ले बेटा। पापा गूगल तो राइट दिखा रहा है। अरे गूगल ने पैदा कर रखा है कि मन ने पैदा कर रखा है? उल्टे हाथ ने ले। अरे यो किता आगे रोक रोक। अरे दे अपना फोन। बेटा गूगल का चोदू। अरे यार स्वीटी बेब कौन है? यह मेरी हिस्ट्री की मैडम है पापा। ले बेटा कर ले बात, कुछ काम की बात बताती होगी ना पापा, मैं घर जाके कर लूंगा। अरे ले कर ले, मैं लाउड स्पीकर खोल दूं। ले कर ले। गुड मॉर्निंग बेबी। मॉर्निंग। क्या कर रहा है मेरा बच्चा? बच्चा नहीं हूँ मैं, 25 साल का हो गया हूँ, गाड़ी चला रहा हूँ। बेबी शर्मा रहा है। बेबी कल का दिन मैं कभी नहीं भूल सकती। वो इतनी महंगी गोल्ड की रिंग मेरी बर्थडे पे, वो भी सबके सामने पहनाई, और मेरे फेवरेट डिजाइनर का सूट और इतना महंगा ब्रेसलेट। बेबी मैं कभी नहीं भूल सकती। लव यू। अरे यो क्या कर दिया तने? छाती में दर्द उठ गया और सुनन की कोला रे हिम्मत। याद इतनी हिस्ट्री की मैडम बहुत अच्छा पढ़ाती होगी। नू बताइए इतने रुपए लाया कितना तू? पापा वो मैंने विकास पे लिए थे। शैतान का नाम लिया और शैतान हाजिर। बात कर ले। साले कुत्ते, कल जो तुमने बाप पे एडमिशन के पैसे लेके स्वीटी के बर्थडे को उड़ा दिए, वो जरूरी थे? अब एक काम कर, अपने बाप पे ट्यूशन के पैसे ले और एडमिशन के पैसे उसमें एडजस्ट कर देंगे। पापा मारना मत, मैं उस लड़की ने लेकर बहुत सीरियस हूँ। मैं उसके साथ शादी करना चाहूंगा। मैं इसके सिवा और कोई भी गलत काम नहीं करता, ना दारू पीता ना सिगरेट पीता। साले एक बात, तू कौन सा स्वीटी को लेकर सीरियस है जो उसमें इतने के पैसे खर्च करने लग रहा है? और इसमें इतने पैसे खर्च करेगा, बाकी लड़के का क्या होगा? एक काम कर, दारू की बोतल आती होली जल्दी आ जा और फिर सिगरेट लेता आइए।